हेलो एवरीवन, वेलकम टू इंडियन रिएक्शन। आई एम निकिता। आई एम अनिकेत। और आज हम लोग जो नई मूवी आ रही है हार्ली क्विन की बर्ड्स ऑफ प्रे, इसके ऊपर रिएक्शन लेने वाले हैं। तो लेट्स स्टार्ट द रिएक्शन। डीसी की फिल्म है। हाँ, डीसी की फिल्म। You know what a harlequin is? A harlequin's role is to serve. It's nothing without a master. And no one gives two shits who we are beyond that. The Joker and I broke up. I wanted a fresh start. But it turns out I wasn't the only dame in Gotham looking for emancipation. Spectacular news! Miss Quinn, she belongs to me. Who are you guys? Here's the deal, Quinn. You need me! He's after all of us now. None of us are walking out of here. Unless we work together. With you. You gotta be kidding me. Isn't this fun? It's just like the sleepover. We should order pizza. Big Cosmos. Harley, focus. Okay. I'm the one they should be scared of. Not you. Not Mr. J. Because I'm Harley freaking Quinn. Who's having a good time? Get ready, ladies. Oh, you're that psycho chick. I never call a woman a chick. I'll accept broad, lady, woman, and on occasion, bitch. Bitch? What are you talking about? That for me, will you? ओके, तो ये जो मूवी है वो 7 फरवरी को रिलीज़ हो रही है। और फरवरी मंथ में कुछ भी मूवी रिलीज़ करना ये बहुत ही बेहतरीन आइडिया हो सकता है एक्चुअली। तो और ये जो मूवी थी, अगर आपने इस ट्रेलर को परफेक्टली देखा है तो इसके पूरे ट्रेलर में आपको बहुत जगह पर हाथ दिख जाएंगे। स्टार्टिंग में भी हाथ थे ऐसे, उसके बाद पे आँखें थी और हर जगह पे हाथ है। आई डोंट नो कि हाथ उन्होंने क्यों इतना फोकस किया उस चीज़ पर, तो मतलब उसके लिए मूवी देखनी पड़ेगी। और ये जो मूवी है इसका टाइटल है बर्ड्स ऑफ प्रे। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था इसके ऊपर कि बर्ड्स ऑफ प्रे क्यों रखा है, इसका नाम रखना चाहिए था कि हार्ली क्वीन एंड क्विंटस और सब कुछ हार्ली क्वीन, क्योंकि जोकर के साथ ब्रेकअप हो गया है। तो एक्चुअली सुसाइड स्क्वाड की जो लास्ट मूवी कंप्लीट हुई इसके बाद पता नहीं हमें पता था कि क्या हुआ उसके बाद। तो अब यहाँ पे कह रहे हैं कि उस दोनों का ब्रेकअप हो गया है और हार्ली क्वीन जो है वो अब कह रहे हैं कि मैं जोकर के बिना भी कुछ हूँ, ऐसा नहीं कि मुझे कोई मास्टर चाहिए ही। तो ऐसी बात है इसके अंदर। और तो मतलब लोग कह रहे हैं कि मतलब उसे तो ये जो मूवी है वो मूवी का मेन फोकस हार्ली क्वीन है। तो इसका नाम हार्ली क्वीन, आप अगर ध्यान से देखो तो इसमें जो दूसरे कैरेक्टर्स थे तो इसमें अंदर वो ब्लैक मास्क था, फिर हंट्रेस, तो मतलब ये सभी कैरेक्टर्स है। तो मतलब शायद इसलिए उन लोगों ने नाम हार्ली क्वीन नहीं रखा था। और ये लोग अब पूरा एक ग्रुप बना रहे हैं, मतलब अब जोकर की टीम से निकल गया है तो फिर अब जो टीम है उसके उन लोग नई टीम बना रहे हैं, गर्ल गैंग ऐसा कुछ। और तो मतलब ये पूरा ट्रेलर बहुत ही अमेजिंग था और इसका म्यूजिक बहुत अच्छा था। और ये जो सॉन्ग बजा रहा बैकग्राउंड में, तो ये जो सॉन्ग है वो एक्चुअली बहुत फेमस सॉन्ग है। आई थिंक कोई अलग ही लैंग्वेज में, फ्रेंच या लैटिन, आई डोंट नो। तो इसका भी एक मीनिंग है। आई थिंक ब्रेकअप के बाद कोई सॉन्ग बजता है तो ये शायद सॉन्ग होगा, या ऐसा कुछ पावरफुल सॉन्ग होगा ये, कि उन लोगों ने इस सॉन्ग को ट्रेलर में डाला है। तो इसका भी कोई मीनिंग होगा, हिडन हमें पता नहीं है अभी, लेकिन इसका कोई अच्छा मीनिंग होगा। और इस मूवी का बजट 100 मिलियन है ना, 100 मिलियन, हाँ, इसका बजट है। तो डेफिनेटली मतलब जो इसके बाद जो हार्ली क्वीन है तो ऑब्वियसली लोग देखेंगे और ये लोग इससे ज़्यादा ही कमाने वाले हैं। हार्ली क्वीन ने भी इस मूवी को प्रोड्यूस किया है एक्चुअली, तो मतलब मॉर्गन रॉबिन ने। हाँ सॉरी, मॉर्गन रॉबिन, मैं हार्ली क्वीन बोल दिया। और आपने देखा कि जब वार्नर ब्रोस का जो मार्क आता है कि वार्नर ब्रोस की मूवी है, तो फिर उसके बाद डीसी आता है, तो उसका जो पेंट है वो पिंक और ब्लू है। तो पिंक और ब्लू जो है वो कलर उसने उसके बार पिंक और ब्लू किए थे, वो जोकर की वजह से किए थे, जोकर को पसंद है, ऐसा ही कुछ स्टोरी थी उसके अंदर। तो मतलब अब जोकर के साथ ब्रेकअप हो गया है तो वो बाल कट कर रही है स्टार्टिंग में।
और आपने देखा हो तो आप जब देखोगे इस ट्रेलर इस वीडियो को तो वहाँ पे DC लिखा है, तो वहाँ पर वो पिंक और ब्लू कलर, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि किसी की आंखें हैं और स्माइल भी है लाइक जोकर की तरह। तो पूरा ट्रेलर देख के ऐसा लग रहा है कि ये एक बहुत पावरफुल मूवी होने वाली है। और कहीं ना कहीं इसका जो नाम बर्ड्स ऑफ प्रे रखा गया है, तो इसके पीछे कोई वजह होगी। और आप इस नाम को भी ठीक से देखो तो इसके अंदर पिंक और हाँ ब्लू। पिंक ब्लू थीम है। और हार्ली क्विन का जो हैमर है वो दिखाया गया है, फिर जो हंट्रेस है उसका जो तीर और जो कमान होती है वो भी दिखाई गई है, फिर चाकू है, फिर वो बेसबॉल स्टिक दिखाई गई है। तो मतलब ये पूरा एक ग्रुप है बर्ड्स ऑफ प्रे। तो आई थिंक सुसाइड स्क्वाड के बाद आई थिंक ये होगा। और सुसाइड स्क्वाड की मूवी भी आ रही है हाँ 2021 में है। पता नहीं मतलब कैसे क्या होगा। और जोकर की अलग से मूवी आ रही है। तो इस बार जो वार्नर ब्रोस की इस साल की जो मूवी है 2019 ये सिर्फ 2020 में रिलीज होने वाली है। और 2019 मूवी में जोकर की मूवी रिलीज हुई और उसमें भी ऐसा ही है कि जोकर अपने आप को साबित करना चाहता है अपनी ज़िंदगी में। और हार्ली क्विन भी यही कह रही है कि मुझे भी मैं जोकर के बिना भी कुछ हूँ। तो इस बार की थीम तो इस टाइप की है। ओके सो अगर आपको हमारा ये रिएक्शन इस मूवी पे अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिए। और हाँ आपको सब्सक्राइब भी करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिए कि आपको नोटिफिकेशन आते रहे आगे भी। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।